तो बर्तमान एक बड़ खबर सामना को आसी बंगोपसागर घूर्णिबल सक्रिय 4 दिन जाए राज्य में प्रबल वर्षा संभावना। तेज क्यों क्यों जिला को सतर्क सूचना जारी कर संपूर्ण अपडेट जाना किंतु पूर्व वीडियो को लाइक कर चैनल नुआ आसते चैनल को एवं सब्सक्राइब कर पाखर थी बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखु जहाँद्वारा जब भी जेकोसी लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज आपण चैनल माध्यम सर्वप्रथमे देखिपारे। चलते डेरी नक खबर पर नजर पकड़ा। बंगोपसागर सृष्टि होता घूर्णिबल प्रभाव में ओडिशा रे वर्षा जारी रही। घूर्णिबलटी घूर्णीभूत होई लघुचाप परिणत होबार संभावना रही। यार प्रभाव में आसंता 4 दिन जाए राज्य में प्रबल वर्षा हेबो बोली पूर्वानुमान कर विभिन्न जिला को येलो वार्निंग जारी कर एने भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना दी जाएगी। सोमवार पर ओडिशा 28 जिले में येलो वार्निंग जारी कर सोनपुर और बौद्ध जिला को छाड़ी बाकी सबू जिले में प्रबल वर्षा होगा संभावना रही। किसी स्थान वर्षा सह बिजुली घड़घड़ी एवं बोली पाणीपाग केन्द्र पूर्वानुमान कर मंगलवार दिन नवरंगपुर नुआपड़ा बलांगीर कलाहांडी रायगड़ा और कोरापुट जिला को येलो वार्निंग जारी होती। यह सब जिले 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर जाए वर्षा एबार संभावना रही। अन्यपटर बंगोपसागर सक्रिय थिबा घूर्णिबल जुलाई 16 तारिख सुधा लघुचाप परिणत होबार संभावना रही। पर 19 तारिख बेलू यह गभीर अवपात परिणत होब बोली पाणीपाग केन्द्र पक्षर आकलन कर ओडिशा रे मौसमी सक्रिय रही लघुचाप प्रभाव राज्य में अधिक रही संभावना रही। फल उपकूल दक्षिण और अभ्यंतरीण ओडिशा रे वर्षार परिमाण बढ़ी पारे बोली पाणीपाग केन्द्र पक्षर कहुई।